गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय एनपी क्लासेस अगेन। आज मैं आपको अपने इस वीडियो में इंग्लिश गुलमोहर का एक चैप्टर है वेट इन द फॉरेस्ट, इसका मैं आज आपको क्वेश्चन आंसर, एप्रिशिएटिंग द टेक्स्ट, ग्रामर यूसेज और साथ में वर्ड्स इन यूज़ ये सब बताने वाली हूँ इस वीडियो में। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, सबसे पहले मेरे आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं, तभी आपको मेरे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशंस मिलेगा। और हाँ, अगर ये वीडियो आपकी स्टडीज़ में हेल्प किया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर से, बट थोड़ा सा मैं एक छोटा सा समरी बता देती हूँ कि इस चैप्टर में है क्या, कि एक इंजर्ड एलिफेंट है, उसी को ठीक करने के लिए एक टीम बनती है। ठीक है, ये एलिफेंट आपको दिख रहा होगा, इसके लेग में ये इंजरी है, घाव हो गया किसी तरह, तो इसी को ठीक करने के लिए ये पूरा स्टोरी इसमें दिया गया कि कैसे उस एलिफेंट को ठीक किया जाता है। तो इसको ठीक करने के लिए एक डॉक्टर होते हैं, वेट बोलते हैं वैसे पर्सन को जो इंजर्ड, जो जानवरों के डॉक्टर होते हैं, जिसको हम लोग वेटरिनेरियन कहते हैं, तो उसको शॉर्ट में हम लोग वेट कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर से और आपको सब क्लियर भी हो जाएगा कि स्टोरी में और क्या क्या है। क्वेश्चन नंबर 1, हु वेयर इन द टीम दैट वेंट टू बिष्णुपुर फॉरेस्ट एंड व्हाई डिड दे गो देयर, हु जॉइंड देम आफ्टरवर्ड्स। आंसर इज, देयर वेयर 3 मेन इन द टीम दैट वेंट टू द बिष्णुपुर फॉरेस्ट, एससी डे, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन ऑफ द स्टेट सुब्रता चौधरी, एन ऑफिसर स्पेशलाइजिंग इन ट्रैंक्विलाइजिंग एनिमल्स एंड द स्पीकर। दे वेंट टू द फॉरेस्ट टू ट्रीट एन इंजर्ड एलिफेंट। ए वेटरिनरी ऑफिसर हु हैड नो एक्सपीरियंस ऑफ ट्रीटिंग एलिफेंट ज्वाइन देम आफ्टरवर्ड्स। क्वेश्चन नंबर 2, हाउ वॉज द हर्ड चेस्ड अवे, वाई डिड इट हैव टू बी चेस्ड। द हर्ड वॉज चेस्ड अवे बाई ए ग्रुप ऑफ विलेजर्स हु शाउटेड एंड बर्स्ट क्रैकर्स। The herd had to be chased away so that the injured elephant could be treated only if it was alone. मतलब villagers लोग help इसलिए कर रहे थे, उन्हें एक तो अच्छा लग रहा था और वे लोग shout इसलिए कर रहे थे और crackers burst इसलिए कर रहे थे ताकि जो young elephant है, जो injured elephant है, उसके साथ जो झुंड थी वो झुंड वहाँ से चले जाए, क्योंकि झुंड चला जाएगा तभी वो young elephant जो है, जो injured elephant है, उसका इलाज अच्छी तरीके से हो सकेगा। क्वेश्चन नंबर 3, Our next plan of action was to ask the enthusiastic villagers for help to locate our patient. Question A, who was the patient? Answer is, the patient was an injured elephant. Question B, why did the speaker's team need help to locate the patient? Answer is, the speaker's team needed help to locate the patient, the injured elephant, because it had been moving constantly with the herd and the speaker's team did not know where exactly the elephant was. Now come to question number C, which word tells us that the villagers were very willing to help? The word enthusiastic tells us that the villagers were very willing to help. Question number 4, we quickened ours accordingly. In about 5 minutes, its hind legs bent under its body and then it slowly fell over sideways and lay on its side. Question number A, what did they quicken and why? Answer is, they quickened their pace because they were following the injured elephant, which had begun moving more quickly because it had been pricked by the dart. Question B, what lay on its side and why? Answer is, the injured elephant lay on its side because Subrata had fired a dart gun with a tranquilizer at the elephant. The medicine took effect in 5 minutes and the elephant fell over and lay down. Come to question number 5. How did the vet treat the elephant? Answer is, the vet made a deep cut across the swollen part of the elephant leg. It brought out of a flow of black blood. Then he treated the leg, gave the animal of a shot of antibiotic and bandage to the leg. He also gave an antidote to the elephant which could revive it. Now the question number 6 is, as responsible managers, we should have stayed around for the moment of its revival. Do you think the speaker and his team were irresponsible? Why or why not? No, the speaker and his team were not irresponsible.
although they wanted to stay around for the elephant's revival, but they could not do so because there were no tree that was strong enough to support a machan where the team could spend the night. And it would have been very difficult to spend the night on the ground with about 50 wild elephants nearby. चलिए नेक्स्ट बताती हूँ अब मैं आपको एप्रिसिएटिंग द टेक्स्ट. यहाँ पर मैंने क्वेश्चन बी लिखा हुआ है. क्वेश्चन ए बुक में है. जब मैं आपको बुक बताऊँगी, बुक में पढ़ाऊँगी, तो उस समय उसका आंसर भी बता दूंगी. तब तक यहाँ पर मैं क्वेश्चन बी आपको पढ़ के सुना देती हूँ और उसका आंसर. द स्पीकर्स टीम अकॉम्प्लिश्ड देयर एम बाय फेसिंग ए डिफरेंट प्रॉब्लम एट ईच स्टेप एंड देन फाइंडिंग ए सॉल्यूशन. एक्सप्लेन दिस स्टेटमेंट. Answer is, at first, the team did not know where the injured elephant was or how to locate it. Then a young man approached them and said he knew where the elephant was. He had been taking food to the elephant. The next problem was to separate the injured elephant from its herd so that it could be treated. After some discussion, the team decided to chase the herd away so that the injured elephant would lag behind. The villagers helped the team by shouting and bursting crackers so that the herd ran away. Now, the team needed to locate the injured elephant. Again, the villagers helped them by finding the elephant. Finally, when the team had treated the elephant, they were worried because the elephant did not wake up when it was supposed to. The villagers helped by bringing buckets of water from a nearby stream to pour on the drugged animal to keep its body temperature down. Eventually, the team had to leave the spot because they could not stay near the elephant, although they would have preferred to. Later, they heard that the elephant had revived in the night and the herd had taken it away. Now come to question number C. Do you think that this problem solution style of writing contributes to the suspense in the text? Answer is yes. This problem solution style of writing does contribute to the suspense in the text. It makes us wonder how each new problem may be solved, whether they will be able to treat the elephant at all, whether they will come face to face with the herd of wild elephants and so on. चलिए अब आपको मैं बी का चूज द करेक्ट आंसर बताने वाली हूँ. तो उससे पहले मैं आप सभी को याद दिला देती हूँ कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा आपको आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशंस मिल जाए और बेल आइकन जरूर दबाएं. और आपको मेरी राइटिंग और ये वीडियो आपकी स्टडीज़ में हेल्प किया हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर सकते हैं. नंबर वन, द टीम वॉज इम्प्रेस्ड बाय द यंग मैन बिकॉज. आंसर इज ही वॉज हेल्पिंग द एलिफेंट ऑल दो ही हैड रीजन टू बी एंग्री विद द एलिफेंट्स. नंबर टू, शुभ्रता कामनेस मेड द स्पीकर फील कंसर्न बिकॉज. आंसर इज गिवन द अर्जेंसी ऑफ द सिचुएशन शुभ्रता वॉज एक्टिंग टू स्लोली एंड कामली. नंबर थ्री, इवन आफ्टर द ट्रीटमेंट द स्पीकर टीम वरीड अबाउट द एलिफेंट बिकॉज. आंसर इज द एलिफेंट डिड नॉट वेक अप व्हेन दे एक्सपेक्टेड इट टू. नंबर फोर, दिस एक्सपीरियंस वॉज एन एडवेंचर बिकॉज इट फीचर्ड. आंसर सी challenges and excitement and the speaker did not know how it would end. Number 5, we know that the elephants in the text were loyal and patient because. Answer A, they kept coming back to help their companion. This text is a non-fiction report. Number A, which elements make this text interesting? You can choose more than one answer. So answer is facts and details like place, time and people involved. Clear description of the events and relevant action. चलिए अब मैं आगे बढ़ती हूँ ग्रामर एंड यूसेज की तरफ. इसका मैं आपको बताऊंगी आंसर. तो इसमें करना क्या है आपको, मैं पढ़ देती हूँ क्वेश्चन पहले. लिंक द फर्स्ट पार्ट ऑफ ईच सेंटेंस विद अ सुटेबल सेकेंड पार्ट फ्रॉम द टेबल. इफ द फर्स्ट पार्ट बिगिंस विथ एन इफ, डो नॉट फॉरगेट द कॉमा. ग्रामर एंड यूसेज वन का बी होगा. इफ यू स्पीक टू हिम एट वंस ही विल लुक द टिक ही विल बुक द टिकट्स फॉर अस. टू का ई, वी मे नॉट रीच मैंगलोर बाय टुमारो इफ द एयरलाइन स्ट्राइक कंटिन्यूज. थ्री का डी, वी शैल कंसल्ट एन एक्सपर्ट इफ द बिल्डिंग डेवलप्स मोर क्रैक्स. फोर का एफ,
क्विक इफ यू डोंट टेक इट ऑफ द फायर द करी विल बर्न. फाइव का ए, नॉट ए प्रॉब्लम इफ यू डोंट लाइक द शर्ट वी विल एक्सचेंज इट फॉर अनदर वन. नंबर सिक्स, सिक्स का सी होगा, प्रिया विल एक्सप्लेन द रूल्स टू यू इफ यू आर गोइंग टू बी ऑन द टीम. अब मैं आपको यहाँ नंबर बी बताऊंगी, फिर उसके बाद यहाँ पर नंबर सी भी बताऊंगी, ठीक है. तो बी में क्या करना है मैं क्वेश्चन पढ़ देती हूँ. यूज इच पेयर ऑफ सेंटेंसेस टू मेक ए सेकेंड कंडीशनल सेंटेंस. तो वन का दिया हुआ है, मैं टू से स्टार्ट कर रही हूँ. टू का, इफ आई वॉज श्योर ऑफ माई मैथ्स ग्रेड आई वुड सर्टनली अप्लाई फॉर इंजीनियरिंग. नंबर थ्री, इफ इट रेन इट कुड रूइन आवर पिकनिक. फोर नंबर, इफ यू प्लान्ड योर होमवर्क बेटर यू वुड हैव टाइम फॉर ए गेम ऑफ टेनिस. चलिए नंबर सी की तरफ बढ़ते हैं. नंबर सी का टू, इफ देयर इज ए फ्लड ही विल लूज हिज क्रॉप. नंबर थ्री, इफ शी गॉट ए डिस्टिंक्शन शी वुड गेट ए स्कॉलरशिप. नंबर फोर, आई वुड हैव बीन रेडी इफ आई हैड नोन व्हेन यू वेर कमिंग. चलिए इसके आगे मैं वर्ड्स इन यूज आपको बताऊंगी. यहाँ पर फाइंड ए सिनोनिम फ्रॉम द टेक्स्ट फॉर ईच ऑफ दीज वर्ड्स. एक्सट्रीमली का इनॉर्मसली, सिस्टमैटिकली, मेथोडिकली, नोटिसेबली, विजिबली, सुटेबली, अकॉर्डिंगली, अलार्मिंगली, फ्राइटेनिंगली, अनविलिंगली, रिलक्टेंटली. चलिए आगे नंबर बी की और तरफ बढ़ते हैं. बी में देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर. फाइंड इन पैराग्राफ सेवन सिंगल वर्ड्स विच मीन रैन आफ्टर समवन. तो क्या होगा, चेस्ड, फॉल बिहाइंड समवन, लैग, एंड रनिंग अवे फ्रॉम समवन, फ्लिंग. नंबर सी, फाइंड इन पैराग्राफ नाइन ए वर्ड विच रेफर्स टू ए हायर लेवल, एलिवेशन, एंड ए वर्ड विच रेफर्स टू ए लोअर लेवल, डिप्रेशन. आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो आपकी स्टडीज़ में ज़रूर हेल्प किया होगा. तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ, वीडियो देखने के बाद एक लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएं, तभी आपको मेरा नोटिफिकेशंस मिलेगा. मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिखिए आपको कौन से चैप्टर का वीडियो चाहिए. तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, हैव ए नाइस डे.